कहाँ जा रही हो? आज आप घूमने जा रही हैं? दे दे दे। कहाँ जाओगी? हाँ, घूमने जाओगी साइकिल से? अरे वाह, अरे वाह, मेरा बिट्टू घूमने जाएगा। ओए, हाँ, बेटू मेरा। ए छोटा बेटू, ए छोटा बेटू, कहाँ जाओगी? हाँ, जाके घूमाओ, जाके घूमाओ, जाओ जाओ, घूमी घूमी कराओ। शिनिका को 2-3 डेज से कफ एंड कोल्ड हो गया था। आज थोड़ा बेटर फील कर रही है। यहाँ मौसम बिल्कुल एकदम से चेंज हो गया। कहाँ जाओगी? अच्छा, कहाँ घूमने जाओगी? गिर नहीं जाना, गिर नहीं जाना बेटा, ऐसे बुलाते हैं। हाँ, ऐसे। हाँ, ये। बेटू, ए छोटा बेटू। आह, आह। बाहर जाना है? बाहर जाना है बाबू को? दे दे, दे दे। कहाँ जाना है? कहाँ जाना है? नहीं, उतरना नहीं है अभी आपसे, सही से बैठना है। बेटू हो तुम मेरा, छोटा छोटा सा। आपको खुद से उतरना ही, देखिए अपने उतरने की कोशिश कर रही है। नहीं बाबू, अपने आप अभी नहीं उतर पाओगे आप। हाँ, अले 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 अले, खुद से चलने भी लगी, खुद से चलने भी लगी।